ले आया असली माल, ये देखो। क्या लाया भाई? इससे करेंगे आज का प्रैंक। जोलो चिप। दुनिया का सबसे ज्यादा स्पाइसी चिप है ये, तन बदन में मिर्ची फैल जाती है। चलो चलो, आ रहा हूँ, मैं भी आ रहा हूँ। क्या बात है मम्मी, आप भी मेरे साथ रह के स्मार्ट हो गई हो। अरे उठाता है फिर रख देता है, ये मुझे गुस्सा आ रहा है इसमें। मेरा सोना, मेरा गुड्डू खा ले। खिला दो भाई, खिला दो। अरे ले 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 ले, खा ले खा ले। Go for it, मम्मी। ओए खा लिया इसने।